विश्व स्वास्थ्य संगठन ने भारत से पूछा है कि क्या कोल्ड्रिफ्ट नामक खांसी की दवा, जिससे 15 से ज्यादा बच्चों की मौत हुई बताई जा रही है, अन्य देशों में भी निर्यात की गई थी। WHO फिलहाल जवाब का इंतजार कर रहा है। डॉक्टर और स्वास्थ्य अधिकारी इस गंभीर मुद्दे पर चर्चा कर रहे हैं, जबकि भारत सरकार को जवाब देने की तैयारी कर रही है। इस बीच कई परिवारों के लिए यह मामला चिंता का विषय बना हुआ है।